Today I'm going to explain the chapter My Elder Brother. Okay, unit 4 after time poem. This chapter and we'll read and we will know the story of the same chapter. Okay, clear? So first you all be quiet and listen carefully. This is the story by Premchand titled Bade Bhai Sahab. The story shows that experience is as important as hard work. Okay. This story is based on the Hindi story. Okay. The same story is written in Hindi also by Munshi Premchand. In Hindi story, the title of the same chapter is Bade Bhai Sahab. Hindi mein bhi story likhi gayi hai, but Munshi Premchand ke dwara. Aur Hindi ka title hai, this is Bade Bhai Sahab. Okay. In a story, it has been shown that. Good morning, ma'am. Good morning. That experience is equally important as hard work. Jitna hard work important hota hai, waisa hi hamari daily life ka hamara experience jo anubhav hum prapt karte, jo bhi anubhav hum gain karte, wo anubhav bhi bahut important hota hai. Okay, aapke experience se bhi aap kuch cheeze pa sakte ho jo aap hard work ke zariye paate. Okay, clear? Now shall I start? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Scene 1. This is the plot of the story. Scene kya hai? A hostel room. Hostel pe kam kya hai? Two brothers aged 9 and 14 years. 9 and 14 years mein do bhai hai. Sitting at the study table, जो पढ़ाई करने वाली टेबल पे बैठे हैं, the elder brother भैया is reading a book. उसमें जो बड़े भैया हैं, वो क्या कर रहे हैं? He is reading a book. And the younger one, Munna, is drawing picture of birds and animals. और जो छोटा भाई मुन्ना है, वो क्या कर रहा है? Munna is drawing the picture of birds and animals. Now next, भैया. भैया is the speaker. यहाँ पे भैया क्या बोलते हैं? What are you doing, Munna? Munna, तुम क्या कर रहे हो? Munna, I am drawing. मैं drawing कर रहा हूँ. Okay? भैया, when will you study? Where were you in the morning? भैया asks the question कि आप पढ़ाई कब करोगे? What is the meaning of study? Study means पढ़ाई करना. आप पढ़ाई कब करोगे? Where were you in the morning? आप morning में कहाँ थे? Munna, turning pale. Turning pale means the face becoming yellow with scaredness. Okay, डर के कारण चेहरा हल्का सा डाउन हो गया. ठीक है, तो मुन्ना का जो चेहरा है वो पेल होता हुआ, हल्का पीला होता हुआ, उसने रिप्लाई किया, I was playing. मैं खेल रहा था. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. My elder brother. साउंड आ रहा है, प्लीज टेक केयर ऑफ इट. वेर वर यू? सॉरी, आई वाज प्लेइंग. भैया, हाउ कैन यू सिट विद अ बुक फॉर आवर्स टुगेदर? मतलब एक साथ. तो मुन्ना अपने भैया से क्या पूछता है कि भैया, आप सिर्फ एक बुक के साथ इतने इतने घंटों तक कैसे बैठे रहते हैं? मतलब एक बुक की स्टडी इतने लंबे समय तक कैसे कर सकते हैं? देन भैया रिप्लाइड, दैट्स because I want my foundation in education to be very strong. Foundation मतलब नींव, बेस. तो भैया ने क्या रिप्लाई किया कि मैं अपनी पढ़ाई की जो बेस है उसको बहुत मजबूत रखना चाहता हूँ. ओके, इफ द बेस इज स्ट्रॉन्ग द बिल्डिंग विल स्टैंड फर्मली. फर्मली मीन्स मजबूती से, स्ट्रॉन्ग. भैया ने क्या रिप्लाई किया कि अगर नींव मजबूत है तभी कोई बिल्डिंग मजबूती से उस पर खड़ी हो सकती है. Sometimes it takes me 2 years to do 1 year's work. और कई बार मैं 2 साल, 1 साल का काम 2 साल तक करता रहता हूँ. क्यों? बिकॉज आई वॉन्ट टू स्ट्रॉन्ग माई बेस, अपने बेस को मजबूत बनाना. देन अगेन मुन्ना टोल्ड, भैया यू आर 5 years ओल्डर देन आई एम. भैया आप मुझसे 5 साल ज्यादा बड़े हैं. एंड 3 classes ahead of me. Ahead means आगे, और मुझसे 3 class आगे हैं. Okay? I wonder why you keep writing the same word 20 times. Wonder मतलब आश्चर्य फील करना. Definition of noun. किसको प्रॉब्लम हो रही है पढ़ने? Anybody having any problem?
No, ma'am. No, ma'am. So please don't make sound. I wonder why you keep writing the same 20 times. वो अपने भैया से मुन्ना से पूछ रहा that भैया you are 5 years older than me and you are 3 classes ahead और आप मुझसे 3 classes आगे भी हैं. अनुभव, I'm getting sound from your mind. I wonder why you keep writing same words 20 times. मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि आप same words को 20 बार क्यों लिखते हो? One sentence more than 20 times. एक sentence को 20 times से भी ज़्यादा लिखते हो. And copy poem several times. Several मतलब many times, कई बार. और एक ही poem को सुंदर सुंदर letters में कई बार लिखते रहते हो. I wonder why do you do all this? आप ये सब क्यों करते हो? Download कर सकते हो. देखते हैं तो download कर सकते हैं. सर जी वन मैम जी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 के आंसर आवाज आ रही है. मैम उसका रियल अभय प्रताप सिंह है. अभय प्रताप सिंह. अभय प्रताप सिंह. ओके, डू यू नो स्टडीइंग इंग्लिश इज नो चाइल्ड्स प्ले. चाइल्ड्स प्ले मतलब बच्चों का खेल. इसके भैया ने क्या रिप्लाई किया? मुन्ना तुमको पता है इंग्लिश पढ़ना कोई बच्चों का खेल नहीं है. वन हैज टू वर्क वेरी हार्ड. वन मतलब किसी व्यक्ति को, ठीक है, किसी को बहुत हार्ड मेहनत करनी होती है इन ऑर्डर टू लर्न द सब्जेक्ट. इस सब्जेक्ट को लर्न करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है. टू स्पीक और राइट इंग्लिश प्रॉपरली ट्रेमेंडस एफर्ट इज रिक्वायर्ड. एक्सट्रीमली बहुत सारे प्रयासों की जरूरत होती है, बहुत सारे ट्रायल्स की जरूरत होती है, बहुत सारी प्रैक्टिस की जरूरत होती है इन ऑर्डर टू राइट इंग्लिश और स्पीक. इंग्लिश बोलने के लिए, लिखने के लिए और लर्न करने के लिए बहुत सारे कोर्स की जरूरत होती है. बट द मोमेंट यू गेट अ चांस यू रन टू द फील्ड प्ले मार्बल्स एंड फ्लाई विद द काइट्स. नाउ वी हैव स्टार्टेड टू स्कोर द हियर. नाउ भैया स्टार्टेड टू स्कॉल्ड द मुन्ना. उन्होंने मुन्ना को डांटना शुरू कर दिया. लेकिन जैसे ही तुम्हें मौका मिलता है तुम क्या कर रहे हो? यू रन टू द फील्ड. तुम फील्ड की तरफ भागते हो. प्ले मार्बल्स. मॉर्निंग के नाम मैम आपकी स्क्रीन नहीं दिख रही. आपकी स्क्रीन नहीं दिख रही मैम. दिख रही है? नो मैम. मैम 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 दिख रही है. नाउ भैया स्कॉल्ड मुन्ना. यस मैम यस मैम दिख रही है. बट द मोमेंट यू गेट अ चांस. एक मोमेंट जैसे ही तुमको मौका मिलता है व्हाट डू यू स्टार्ट टू डू? You run to the field. तुम मैदान में भाग जाते हो. Play marbles, कंचे खेलना start कर देते हो. Fly paper kites. And sit idly away with friends. Sit idly मतलब बिना किसी कारण के अपने दोस्तों के साथ बैठे रहते हो. Can't you sit down and study? तुम बैठ के चुपचाप पढ़ाई नहीं कर सकते हो? इस भैया ask me. Sit and study. मुन्ना ओ भैया, there is a big mela in the village.
विलेज शुड बी गो. फिर भी मुन्ना ने क्या क्या पूछा कि भैया आज मेला है शाम को चले, हमको जाना चाहिए. देन अगेन भैया रिप्लाइड, हैव यू एवर सीन मी गोइंग टू द फेयर और गोइंग टू द वॉच इन अ हॉकी मैच. फेयर मींस मेला. ओके, फेयर मींस मेला. उसके भैया ने फिर उसको बोला कि तुमने क्या मुझे कभी मेला जाते हुए देखा है, कभी क्रिकेट मैच हॉकी मैच के लिए जाते देखा है. आई डोंट गो नियर, मैं उनके पास तक नहीं जाती. आई प्रेफर टू स्टडी अबाउट, प्रेफर मींस ज्यादा पसंद करना. मैं क्या ज्यादा पसंद करता हूँ, टू स्टडी अबाउट. आई डोंट माइंड रिपीटिंग द क्लास फॉर मोर देन टू इयर्स. और अगर दो साल से भी ज्यादा किसी क्लास को रिपीट करना पड़े तो मुझे बुरा नहीं लगेगा. बट यू माइंड स्टे इन सेम क्लास फॉर ऑल योर लाइफ. उसके भैया ने उसको क्या बोला, लेकिन ऐसा हो सकता है कि तुम पूरे लाइफ एक ही क्लास में पढ़ते रहोगे, बिकॉज यू डोंट स्टडी हार्ड. ठीक है, तुम ज्यादा पढ़ाई करते नहीं हो, यू विल रिमेन इन द सेम क्लास फॉर होल ऑफ द लाइफ. तुम पूरी लाइफ सेम क्लास में रहोगे. डू यू एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट मीन्स होप रखना, आशा करना, उम्मीद करना. क्या तुम उम्मीद करते हो? मैम आपकी आपकी आवाज धीरे आ रही है. मैम इस पे 66 है. मैम हो बात. डू यू एक्सपेक्ट टू पास इफ यू वोस्ट वेस्ट योर टाइम प्लेइंग ऑल द टाइम? क्या बोलते हैं कि तुम अगर इस तरह इसी तरह खेल खेल कर अपना समय बर्बाद करते रहोगे, तुमको उम्मीद है कि तुम पास होगे? यू आर सिंपली वेस्टिंग फादर हार्ड अर्न्ड मनी. हार्ड अर्न मतलब बहुत मेहनत से कमाया हुआ पैसा. ओके, वो क्या बोलता है, किसी तरीके से तुम अपने बाबा की, अपने फादर की कमाई को बर्बाद कर दो. पैसे तो दो. नाउ मुन्ना स्टार्ट्स क्राइंग ऑन बीइंग स्कॉल्डेड. स्कॉल्ड मींस, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्कॉल्ड? मैम डांटना. यस, डांट खाने के बाद मुन्ना ने बहुत रोना शुरू कर दिया. सॉबिंग मींस सिसकना, रोना और सिसकना शुरू कर दिया और बहुत सारी आवाजें बनाना शुरू कर दिया. नाउ मुन्ना स्पीक, भैया आई फील लाइक रनिंग अवे एंड गोइंग बैक होम. उसको क्या ऐसा लगता है कि मैं अब दौड़ के कहाँ चला जाऊं, यहाँ से दूर और अपने घर चला जाऊं. भैया नाउ नाउ स्टॉप क्रोइंग. उसके भैया ने क्या बोला, बस अब रोना बंद करो, पुट अ नाइस स्माइल, अच्छे से स्माइल दो. Look, I will make a timetable for you to follow. मैंने तुम्हारे लिए एक timetable बना दिया. मैंने तुम्हारे लिए एक timetable बना दिया. मैम shopping miss क्या होता है? मैम shopping miss क्या होता है? Shopping मतलब होता है सिसकना, सिसकना, रोने के समय तो सिसकते हैं. Okay. Look, I will make a timetable for you to follow. Then भैया prepared a timetable for Mona to follow. And get up at dawn. Dawn मतलब सुबह, एकदम सुबह, जल्दी जल्दी, एकदम अंधेरे वाले में सुबह होती है अर्ली मॉर्निंग. उसके भैया ने बोला कल सुबह जल्दी उठना, then we prepare this time. Then again मुन्ना, when is the time to play? लेकिन इस टाइम टेबल में खेलने का टाइम कहाँ? Then भैया said play. What is the need मुन्ना? उन्होंने कहा मुन्ना खेलना, खेलने की क्या जरूरत है? मुन्ना, oh I love green fields. मुन्ना ने क्या बताया, तुमको क्या पसंद है? Green fields, gentle breeze मतलब धीरे धीरे चलने वाली हवा. I want to jump up like a football. मुझे एक फुटबॉल की तरह जंप करना अच्छा लगता है. I like to touch and go the hututu sound of kabaddi. मुझे कबड्डी पसंद है. And hurry and flurry of volleyball pulls me like a magnet. और यहाँ वहाँ हवा की तरह जो volleyball की volleyball उड़ती है वो मुझे किसकी तरह attract करती है? Magnet की तरह. मैग्नेट मतलब चुंबक की तरह. इट स्ट्रेचेस मी लाइक मैग्नेट. ये मुझे अपनी तरफ, वॉलीबॉल जो है वो मुझे अपनी तरफ मैग्नेट की तरह अट्रैक्ट करती है. एज सून एज आई एम ऑन द फील्ड आई फॉरगेट एवरीथिंग. जैसे ही मैं फील्ड पे पहुंचता हूँ मैं सब कुछ भूल जाता हूँ. नाउ हियर इज द सीन टू. द फाइनल एग्जाम्स आर ओवर एंड द रिजल्ट आर आउट. ओके संजीवनी, आर यू फीलिंग स्लीपी? आर यू टायर्ड? No, ma'am. Scene 2. The final exams are over and results are out. Finally, exam khatam hote hai aur result bahar aata hai. Now, what do you expect, children? What is your expectation? What is your guess towards their results? Unki results ki taraf aapka kya guess hai? Children, tell.
मैम वो मैम मुन्ना मैम भाई भैया मैम फेल हो जाएगा मुन्ना मैम पास. How do you know this? How can you say this? How can you say this? Okay, let's know the story again. Okay. Bhaiya, alas, I have failed once again. Bhaiya ne kya bola? Arey, main to fir se ek baar fail ho gaya. Okay. Even he worked very hard. He kept on writing words 20 times, learning English, learning other subjects. मुन्ना ओ बट भैया आई हैव पास्ड एंड टॉप टू माय क्लास. लेकिन मुन्ना ने क्या बोला भैया लेकिन मैं तो पास हो गया हूँ और टॉप भी किया है मैंने अपनी क्लास. नाउ देयर इज ओनली 2 इयर्स डिफरेंस बिटवीन अस. अब हमारे बीच में केवल 2 इयर्स का क्लास डिफरेंस हुआ. भैया बट माय डियर ब्रदर डोंट बी सो प्राउड. लेकिन इतना अपने आप को गर्व मत फील करो, इतना घमंड मत फील करो. यू हैव पास्ड ओनली 1 क्लास. सिर्फ एक क्लास तुमने पास की. And you think that I am stupid and you are smart. तुमने समझ लिया कि मैं बेवकूफ हूँ और तुम होशियार हो? No. Once in a while, in a gulli danda game, you might get lucky and hit a goal. कभी-कभी ऐसा होता है कि gulli danda खेलते समय एक बार कोई भी hit कर देता है goal, but it never happens again. लेकिन फिर से दोबारा नहीं होता. But that does not mean you have mastered the game. इसका ये मतलब नहीं कि तुम उस गेम में एक्सपर्ट बन गए. You have to work hard to be successful in life. Life में सक्सेसफुल होने के लिए आपको कठिन मेहनत करने की बहुत जरूरत है. When you have to study a subject like algebra and geometry in higher classes, then you will understand the importance of hard work. जब तुम बड़े हो जाओगे, now भैया kept on speaking to Munna, कि जब तुम बड़े हो जाओगे और सब्जेक्ट जैसे एल्जेब्रा और ये ज्योमेट्री पढ़ोगे ना बड़ी क्लासेस तब तुमको समझ में आएगा कि कठिन मेहनत को कितना इम्पोर्टेंट है. इन ज्योमेट्री इफ वन राइट्स ए सी बी इंस्टेड ऑफ ए बी सी द आंसर इज मार्क्ड रॉन्ग. ओके ज्योमेट्री सब्जेक्ट में क्या होता है अगर आप ए बी सी की जगह ए सी बी लिख देते हैं आपका आंसर रॉन्ग. Okay, your answer will be wrong. आपके आंसर को आपका आंसर गलत हो जाएगा. The examiners will not spare मतलब छोड़ना. और जो examiners होंगे वो आपको छोड़ेंगे नहीं. They want you to learn word by word from the textbook. वो क्या बोलते हैं examiners कि textbook से word by word पढ़िए. Okay, learn कर. मुन्ना, ओ भाई साहब, this is scary. Scary मतलब डरावना. कितना डरावना है ये algebra and geometry. Okay, I don't think I want to go in 9th class now. मुझे ऐसा लगता है कि मैं 9th class में जाऊं ही नहीं. But I will still complete my day's homework. लेकिन आज मुझे अपने इस दिन का homework खत्म करना है, so that I get no punishment in the class. ताकि मुझे class में कोई भी punishment ना मिले. भैया, just today we were asked to write a short essay on topic of punctuality in 4 pages. बस आज, उसके भैया ने पूछा, बस आज. हमको तो आज क्या लिखने को मिला था पंक्चुअलिटी टॉपिक पे 4 पेज का एसे. एंड इमेजिन कैन समथिंग बी रिटन ऑन 4 पेजेस स्टिल बी शॉर्ट. और इमेजिन मतलब उम्मीद करना, सॉरी इमेजिन मतलब कल्पना करना. ओके इमेजिन कि 4 पेज पे लिखा हुआ एसे शॉर्ट एसे हो सकता है. इट इज वेरी लॉन्ग एसे, इट कैन नॉट बी शॉर्ट एसे. It is so mixed up. ये सब मेरे दिमाग में एकदम mix हो गया. मुन्ना thinking aloud. मुन्ना जो है बहुत गहरी सोच के साथ बोलता है. Thank God. Because time for school attends. अच्छा हुआ कि ये school का ये कुछ और time है. नहीं तो भैया का डांटना शुरू ही रहता. Yes, Godly would have gone on and on. भैया डांटते ही रहते पूरा समय. Then scenery. The results were out once again. एक बार फिर result आया. And it so happened that Munna passed and Bhaiya failed again. इस बार भैया फिर फेल हो गए, मुन्ना फिर पास हो गया. भैया was really upset. भैया जो है वो बहुत दुखी थे. मुन्ना was also sad seeing his brother so unhappy. अपने भाई को इतना दुखी देखते हुए फिर भी मैम बार बार क्लास डिस्कनेक्ट हो जाती है. आपकी तरफ से नेटवर्क प्रॉब्लम है. ओके मुन्ना भी अपने भैया को दुखी देखकर बहुत अपसेट था. भैया नाउ बिकम्स जेंटलर विद मुन्ना. जेंटलर मतलब थोड़ा और पोलाइट हो जाना.
अब जो भैया थे वो मुन्ना को थोड़ा डांटना कम करके और पोलाइट हो गए. Getting failed again and again. वो खुद बेचारे बार बार फेल हो रहे हैं. So he cannot scold him. Okay. So नहीं डांट सकते. Because of this, studied even less than before. और जब भैया gentle हो गए, तो मुन्ना ने पढ़ाई और कम कर दी. Now Munna talking aloud. Munna जो है वो बहुत जोर से बोलता है. I am lucky. I can pass easily. मैं तो lucky हूँ. मैं तो आराम से pass हो जाता हूँ. I need not to study so hard. और मैं आपकी तरह इतनी कठिन पढ़ाई भी नहीं करता फिर भी मैं पास हो जाता हूँ. Now I can play games with my friends and cycles. अब मैं क्या कर सकता हूँ? अपने फ्रेंड्स के साथ गेम खेल सकता हूँ, पतंगे उड़ा सकता हूँ. But I should still be careful that Bhaiya does not see me flying kites. लेकिन तब भी मुझे इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि कहीं भैया मुझे पतंग उड़ाते हुए ना देखे, तो फिर वो डांटना शुरू कर देंगे. Okay. One day kite is flying slowly down. एक दिन क्या हुआ, पतंग जो है काइट जो है वो धीरे धीरे डाउनवर्ड्स स्लोली मतलब ग्रेजुअली धीरे धीरे एंड डाउनवर्ड्स मतलब नीचे की तरफ. मुन्ना स्टार्ट्स रनिंग इन ऑर्डर टू ग्रैब ग्रैब मतलब स्नैच झपट्टी पकड़ लेना. एक दिन एक जो काइट है धीरे धीरे आराम से नीचे की तरफ उड़ रही थी और मुन्ना उसको पकड़ने के लिए दौड़ता है. Suddenly he comes face to face with भैया. और अचानक से उसके सामने आके कौन खड़ा हो जाता है? भैया. भैया catching hold of Munna's hand. भैया ने क्या किया? जोर से मुन्ना का हैंड को पकड़ा. Aren't you ashamed of playing kites all day long? Ashamed means शर्म आना. क्या तुम पूरा दिन पतंग उड़ाते हो? मैम suddenly means क्या होता है? अचानक से. मैम geometry मतलब क्या होता है? Subject है. Subject. ज्योमेट्री सबसे कभी नहीं सुना. डोंट यू रियलाइज दैट नाउ यू आर इन 8th क्लास. भैया क्या बोलते हैं, तुमको महसूस नहीं होता, रियलाइज मतलब महसूस करना, तुमको फील नहीं होता कि नाउ यू आर इन 8th क्लास. अब तुम 8th क्लास हो, छोटे बच्चे नहीं हो. इफ यू थिंक दैट आई एम जस्ट वन क्लास अहेड ऑफ यू, यू कैन नॉट से एनीथिंग. अगर तुम ये सोचते हो कि मैं सिर्फ तुमसे एक ही क्लास आगे हूं और मैं कुछ नहीं कह सकता, तो यू आर रॉन्ग. तुम गलत हो. आई एम 5 इयर्स ओल्डर देन यू आर. मैं अभी भी तुमसे 5 ईयर बड़ा हूँ एंड विल ऑलवेज बी और हमेशा रहूंगा. ऑलवेज मींस हमेशा. अंडरस्टैंडिंग डज नॉट कम ओनली फ्रॉम रीडिंग बुक्स. ओके. उसके भैया ने फिर यहाँ पे देखो उसके भैया ने क्या रियलाइज किया कि समझदारी केवल बुक्स पढ़ने से ही नहीं आती. लुक एंड माँ एंड बाबा. माँ बाबा को देखो. माँ हैज नेवर गॉन टू स्कूल एंड बाबा हैज Only passed 5th class. माँ कभी स्कूल नहीं गई है, बाबा ने केवल 5th class को पास किया है. Yes. मैम, मैम लिटरेचर का मतलब क्या होता है? और एक लिटरेट होता है पढ़े लिखे, इलिटरेट अनपढ़, और लिटरेचर होता है साधु. Yes, मैम. मुन्ना really भैया is that true? मुन्ना ने पूछा क्या भैया सच में ये सही बात है? Yes, there are thousand things that they know more than you or me. हाँ, माँ बाबा has never gone to school. माँ बाबा कभी स्कूल नहीं गए हैं. माँ तो कभी स्कूल नहीं गई है. बाबा ने केवल 5th क्लास तक पढ़ाई की है. बट वो हमसे भी बहुत सारी चीजें ज्यादा हजारों चीजें हमसे ज्यादा जानते हैं. And even if we have studied the wisdom of whole world, wisdom मतलब बुद्धिमान होल वर्ल्ड मतलब पूरे संसार, हम पूरे संसार की बुद्धिमानी की भी पढ़ाई कर ले, बट माँ एंड बाबा विल ऑलवेज हैव टू राइट टू एक्सप्लेन एंड करेक्ट अस. राइट टू राइट मतलब अधिकार. ठीक है, माँ बाबा को तब भी हमको डांटने का हमको सुधारने का पूरा अधिकार. राइट मीन्स अधिकार. ओके. नाउ व्हाट वुड आई डू इफ आई वर टू फॉल सिक टुडे. उसकी भैया ने क्या पूछा, अगर मैं आज बीमार हो गया तो तुम क्या करोगे? Then Munna replied, I don't know. मुझे नहीं पता. I hope your papa. My screen is not clear. मैं आपको नेटवर्क. I don't know, भैया. I would tell Baba and he would rush to the hostel. मुझे नहीं पता क्या करना है. मैं तो बाबा को बता दूंगा. वो हॉस्टल में जाएंगे. Rush means भागना. वो भागते हुए हॉस्टल में जाएंगे. भैया आहा, I had expected this answer. मुझे यही आंसर मिलेगा. सिर्फ बस यू डोंट नो.
Now Baba would not get upset. लेकिन बाबा क्या होंगे upset नहीं होंगे. He would first try to find what was wrong. वो सबसे पहले ये जानने की कोशिश करेंगे कि कहाँ से problem शुरू हुई है. फिर कोई doctor को बुलाएंगे. Baba would know exactly what to do. बाबा को ही first में पता है कि क्या करना है. They have more experience than us. उनके पास हमसे ज्यादा experience है. मुन्ना with tears in his eyes. उसकी आंखों में आंसू आ गए. भैया I'm sorry. What you say is true. जो भी आप बोलते हैं सही है. भैया hugs मुन्ना lovingly. भैया hugs मतलब गले लगा लेते हैं. भैया प्यार से मुन्ना को गले yes, लगा लेते हैं. ना भैया I also like to play and fly kites. मुझे भी kites उड़ाना और प्ले करना पसंद है. But if I also play, then how can I watch out for you? लेकिन अगर मैंने भी खेलना शुरू कर दिया तो मैं तुमको कैसे देख पाऊंगा? You are my What is written, Sanjeevi? After this, you are my Response. Ma'am, responsibility. Ma'am, responsibility. I'm responsive. Responsibility. Responsibility means zimmedari. Response. Responsibility. You are my responsibility. You are my responsibility. तुम मेरी जिम्मेदारी हो. I love you, भाई. ना. ना. I love you. Ma'am, I want to ask you some questions. What are the things that Munna likes? Yes. Bye ma'am. Thank you for the class. Bye ma'am. Thank you for the class.